अस्सलामुअलैकुम हमजा ट्रैक्टर लवर यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। आज हमारी यहाँ पर ट्राली फंस गई है। ये देखें, इसके दोनों टायर तकरीबन फंस गए हैं और ड्राइवर फुल कोशिश कर रहा है निकालने की। परला टायर थोड़ा सा बैठ गया है मगर ड्राइवर निकालने की कोशिश कर रहा है। बाकी आपको दिखाते हैं, ट्राली भी फुल लोड है। ये ट्रैक्टर है यूनिवर्सल 512, बहुत पुराना मॉडल है, अच्छा ट्रैक्टर है। बकाया अल्लाह खैर करे। ट्राली का टायर ये देखें बहुत जो है बैठ गया नीचे, क्योंकि इधर तालाब था तो तालाब को ख़त्म करके उधर मिट्टी वगैरह फेंक रहे हैं। और अब दूसरा ट्रैक्टर आ गया 385, इससे बाहर निकालने की कोशिश करेंगे। बकाया अल्लाह खैर करे। आगे अब ये खींचने लगा है, अल्लाह खैर करेगा। आगे सर अल्लाह खैर करेगा, इंशाल्लाह निकल जाएगा। चल भी ड्राइवर ला दे और ला दे। नहीं भी नहीं निकल गया, भी निकल गया। ट्रैक्टर ने भाई हिम्मत बखाई, ले गया भी ले गया। सरकार वेखो, ट्राली भी फुल है भरी हुई। हम बैक करता है तो पठान, मगर उतमाते कोई पता नहीं। पठान होंगे उतमाती नहीं। लाया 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 चौधरी लाया पिछे नू, लाया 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 भाई हुण चक्कन लगे ही। फिर नहीं हाले नहीं, अनजान बंदा है, नवी ड्राइवरी सीखी है। आन दे पिछे नू आन दे मगर नहीं, उस्ताद कोल काम चल नहीं रहा। अगल जाएगा फिर लाया चल भी छोटे आन दे पिछे नू आन दे जान दे। इत्थे गड्डी दा जोर लवा, इत्थे रख, इत्थे लै हुण चक्केगा। चक दे चक दी ट्राली है। छा गए छोटे, छा गए चकती है पठान उतमती। चकती ट्राली, टायर कमाई आ रही, खाली कमाई आ रही।